इस लड़की ने मजाक में अपनी बिल्ली की एक नकली अल्ट्रासाउंड फोटो बनाई और उसे दिखाया जैसे उसका बेबी होने वाला है। जब सच में उसका बच्चा पैदा हुआ तो बिल्ली को लगा कि वही उसका पिता है। उसके बाद से वो हमेशा बच्चे के पास ही रहने लगा। जब बच्चा रोता तो बिल्ली तुरंत उसके पास पहुंच जाती। जब बच्चे को भूख लगती तो बिल्ली माँ को इशारों से बताती कि अब उसे दूध पिलाने का समय है। जब बच्चा सोता तो बिल्ली चुपचाप जाकर उसका डायपर देखती और उसके पास बैठ जाती। वो बच्चे के साथ टहलने भी जाती थी। धीरे धीरे दोनों के बीच इतना गहरा रिश्ता बन गया कि जब भी बच्चा अपनी बिल्ली को नहीं देखता तो जोर जोर से रोने लगता, लेकिन जैसे ही वो अपनी प्यारी बिल्ली को देखता तो तुरंत हंसने लगता और चुप हो जाता है।